Hello everyone. In the previous video we were discussing about birds and today we will discuss about birds' beak. Different birds have different kind of beaks. Different birds have different types of beaks. Their beaks depends upon the type of food they eat. Birds don't chew their food. They don't have any teeth. They use their beaks to bite, crush and tear the food. Beaks may be short, long, hard and horny. Curved beaks. Parrot have curved beaks to eat fruits and to crack nuts. Parrot use its hard and curved beak to crack nuts. Crushing beaks, sparrow and pigeon have short, hard beak to crush grains and seeds. Tearing beak, also called strong and hooked beak. Like kite, eagle and hawks have strong, sharp and hooked beak for tearing flesh. It means children, eagle, owl, vulture, kite and hawks इन सब की जो बीक होती है देखो वो हुक की तरह मुड़ी हुई होती है और बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। ओके, जिससे कि ये किसी भी फ्लैश को या एनिमल की फ्लैश को इजीली टीयर कर सकते हैं। ओके, ब्रॉड, सॉफ्ट एंड फ्लैट बीक। लुक, ducks, goose, swan and spoonbill have broad, flat and soft beak. Children, ये देखो duck, goose, swan और spoonbill इनकी जो beaks होती हैं वो कैसी हैं? फ्लैट हैं, ब्रॉड हैं और सॉफ्ट हैं, है ना, जिससे ये इजीली क्या कर सकती हैं? इंसेक्ट या स्मॉल फिशेस को कैच कर सकते हैं वाटर से। मीन्स डक हैव होल्स on the both side of the beak. Mud and water are pushed out through the holes and the tiny plants and insect remains inside the duck's mouth. है ना ये interesting about ducks? Long pointed beak, also known as probing beaks. Hummingbirds and sunbird have long beak to drink sweet nectar from the flowers. Strong chisel-shaped beak. Children, woodpecker and hoopoe have long, strong and straight beak. They have long beak to drill the wood to make their home or eat the insects. It means woodpecker और hoopoe की जो beak होती है वो बहुत straight, long और strong होती है जिससे कि वो wood में अपना इससे क्या कर सकते हैं? ड्रिल करके अपना होम बना सकते हैं और उसमें से जो बाग के अंदर इंसेक्ट्स होते हैं उनको ईट कर सकते हैं। ओके, सो चिल्ड्रन, हमने अभी डिफरेंट टाइप की बीक्स देखी है ना, जैसे पैरट की बीक देखो कैसे होती है, कर्व्ड, है ना, जिससे वो इजीली फ्रूट्स और नट्स को क्रैक कर सकता है, ईट कर सकता है। और पिजन और स्पैरो की कैसी होती है? शॉर्ट और हार्ड, है ना, जिससे कि वो ग्रेन्स को क्रश कर सकते हैं। यस, सी, वुडपिकर, हुप्पो, सनबर्ड, हमिंगबर्ड, है ना, ईगल, आउल, वल्चर, duck, goose, swan, spoonbill. See, different birds have different type of beaks. और सब beaks different क्यों होती हैं? क्योंकि उनके food के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, ये
डिपेंड करता है कि वो किस तरह का फूड खाते हैं। यस। तो इसके अलावा जो बर्ड्स की बीक होती हैं वो कैसे हेल्प करती हैं बर्ड्स की नेस्ट बनाने में, इंसेक्ट्स को कैच करने में, है ना। सो इट्स अ ब्यूटीफुल गिफ्ट बाय द नेचर, है ना। Now feet and claws of the birds. See children, most of the bird have 2 feet with 4 clawed toes. Yes, feet help them to stand and walk. जैसे हमारे पास feet है ना, जो हमें क्या हेल्प करते हैं वॉक करने में, रनिंग, जॉगिंग, जंपिंग। हाँ, सेम बर्ड्स के भी क्या है 2 फीट्स हैं, जस्ट सी हियर, है ना। और ये क्या है, उनको हेल्प करते हैं स्टैंड में होने में या वॉक करने में। द शेप एंड स्ट्रक्चर ऑफ द क्लॉज डिपेंड ऑन द प्लेस द बर्ड लिव एंड द फीडिंग हैबिट ऑफ द बर्ड्स। चिल्ड्रन, बर्ड्स की फीट का जो शेप है ये डिपेंड करता है कि बर्ड्स कहाँ रहती हैं और वो क्या खाती हैं। ओके। सो चिल्ड्रन, क्लॉज, ये जो है ये क्लॉज हेल्प देम टू बैलेंसिंग, वॉकिंग, स्विमिंग एंड wading in the water and catching the prey। मीन्स जो ये क्लॉज हैं बर्ड्स के, ये उनको हेल्प करते हैं बैलेंसिंग में, है ना। जैसे वो ब्रांचेस को होल्ड कर लेते हैं, वॉक करने में, स्विमिंग में। ओके। और प्रे मीन्स अपने फूड को, अपने शिकार को कैच करने में। जैसे कि डक्स हैं तो उनके फीट क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप के होते हैं। आप देखो क्रो, पैरट, स्पैरो, इनके फीट डिफरेंट टाइप के होते हैं। हैन के फीट डिफरेंट टाइप के होते हैं, है ना। तो इनके क्लॉज भी डिफरेंट होते हैं। ओके। सो ये डिपेंड किस में करता है, बर्ड्स की फीट और क्लॉज डिपेंड करता है कि इट्स डिपेंड ऑन द प्लेस वेयर द बर्ड लिव and the food habit of the birds। okay children, जैसे different birds की beak different होती है according to their food habit, वैसे ही birds के feet and claws भी क्या होते हैं, different होते हैं। देखो यहाँ पे different टाइप की birds के feet हैं, है ना। अलग अलग तरह की, किसी के लॉन्ग हैं, किसी के फ्लैप्ड हैं। देखो अलग अलग तरह के बीक हैं, किसी के बहुत फीट हैं, है ना। किसी के बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। ओके। लुक द फीट ऑफ पैरट, डक एंड ईगल। इन तीनों के फीट देखो डिफरेंट हैं, है ना। पैरट के कैसे हैं, टाइटली ब्रांच को होल्ड करने वाले। ओके। और डक के कैसे हैं, देखो जिससे वो इजीली वाटर में स्विम कर सकती है, फ्लैप्ड हैं। देखो इनकी जो फीट है क्लॉज के बीच में देखो कैसे नेट जैसी बनी हुई है ना। एंड ईगल के देखो कितनी स्ट्रॉन्ग है ना, और शार्प है इनके claws। okay, so different type of birds have different type of feet and it's depend on the place where they live and the food habit। children, look here, crow, sparrow, manna and thrush, they have feet which hold the branches tightly while sitting on the tree। They have 3 toes pointing forward and 1 toe pointing backward। okay, तो जो मैना, क्रो, पैरट, ये सब कौन सी बर्ड्स हैं, पर्चिंग बर्ड्स। बिकॉज इनकी जो फीट होते हैं वो ब्रांच को टाइटली होल्ड कर सकते हैं। और इसमें क्या होती हैं, बहुत पॉइंटेड होती हैं। और 3 टोज इनके देखो फॉरवर्ड हैं और 1 टो क्या होता है
बैकवर्ड की साइड होता है, पीछे की साइड होता है, 3 टोज आगे की साइड और 1 टो पीछे की साइड होता है. ओके, सो दीज आर दी पर्चिंग बर्ड्स. Climbing birds. Climbing birds like parrot and woodpecker have 2 toes pointing upward. देखो इनके toes को ध्यान से. 2 toes are pointing upward and 2 toes in downwards. है ना. देखो 2 toes इनके क्या है, upward हैं और 2 toes क्या है, backward हैं. है ना. These toes help them to climb up and hold on to tree. जिससे क्या हो सकते हैं, ये ट्री को इजीली होल्ड कर सकते हैं और आराम से उस पर क्लाइंबिंग कर सकते हैं. नाउ फ्लैश ईटिंग बर्ड्स. चिल्ड्रन देखो रेड एरो बता रहा है इनकी फीट कैसे होते हैं. सी दीज आर दी फ्लैश ईटिंग बर्ड्स. है ना. ये दूसरे स्मॉल बर्ड्स और स्मॉल एनिमल्स का क्या करते हैं, फ्लैश ईट करते हैं, इनका मीट खाते हैं ना. दीज बर्ड्स आर कॉल्ड फ्लैश ईटिंग बर्ड्स. ओके, लाइक ईगल, हॉक एंड आउल हैव स्ट्रॉन्ग एंड शार्प क्लॉज. ओके, इनके क्लॉज देखो कितने स्ट्रॉन्ग हैं और कितने शार्प हैं. है ना. Okay, and these claws help them to catch and hold their prey and crush their prey. देखो कैसे ये ईगल रैबिट को उठा के लेके जा रहा है अपनी फीट से. यस. स्क्रैचिंग बर्ड्स. चिल्ड्रन आपने हैन देखी है, उसके फीट देखे हैं कैसे होते हैं. यस, like hen and quill have sharp and hard claws to dig the ground. Okay, in search of seeds and worms. देखो कैसे होते हैं इनके क्लॉज, और शार्प और हार्ड, जिससे कि ग्राउंड को डिग कर सकते हैं, खोद सकते हैं इंसेक्ट्स को और वर्म्स को कैच करने के लिए. ओके. wading birds. Children like stork, heron and crane. These are the wading birds. Okay. देखो इनके legs कैसे होते हैं. They have thin and long legs with wide. बड़े आकार के होते हैं देखो, है ना. और कैसी है, long. Okay, and thin. Yes. And they have wide and spreading toes. Means बड़े और फैले फैले से toes होते हैं इनके. Look their toes. कैसे हैं देखो, बड़े से और फैले हुए हैं. है ना. So these toes help them to walk in water and pick up fishes from the water. Now water birds. Duck, geese and penguin have webbed feet. Okay, these are water birds. The feet of penguins. ये कैसी feet हैं इसके, webbed feet हैं. Okay. They have special webbed skin between each toes. These help them to swim easily in water. So children, as we have studied today different type of birds, beaks and claws of the birds. Okay, so you have to go through the video and read the chapter. Thank you.